Hello friends, I am Dr. Indu Bubna and today we will talk about cough etiquettes. ओके ड्यूरिंग द कोरोना वायरस आउटब्रेक, ये जो कोरोना वायरस का आउटब्रेक हुआ है, पेंडेमिक जो चल रहा है, इसमें कॉफ़ एटिकेट्स बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। तो हम डिस्कस करेंगे जब आपको खांसी आ रही है या आपको छींक आ रही है तो आपको कैसे खांसी करना है या छींकना है। ओके सो आप खांसी टिश्यू पेपर में कर सकते हैं और टिश्यू पेपर को तुरंत आपको एक क्लोज्ड डस्टबिन में डालना है। ओके या आप खांसी इनसाइड योर एल्बो कर सकते हैं। ओके दिस वे स्नीज हो रहा है तो भी आप इनसाइड द एल्बो कर सकते हैं और इनसाइड द टिश्यू पेपर एंड थ्रो इट इन द क्लोज्ड डस्टबिन। ओके कोरोना वायरस का ये जो ट्रांसमिशन हो रहा है, स्प्रेड हो रहा है, ये थ्रू कॉफ़ या स्नीज़ हो रहा है। जब एक पर्सन खांसी करता है या उसे छींक आती है तो उसके जो ड्रॉपलेट्स होते हैं, ओके द फ्लूइड इन दैट कॉफ जो निकलता है उसमें से अगर वो सामने वाले के व्यक्ति के नाक और मुंह में चला जाता है तो थ्रू नाक या मुंह उसके बॉडी में चला जाता है तो कोरोना वायरस फैलता है। तो इसे प्रिवेंट करने के लिए, इसे कंटेन करने के लिए हमें कॉफ़ एटिकेट्स का पालन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो गाइस प्लीज़ फॉलो कीजिए कॉफ़ एटिकेट्स एंड हैंड हाइजीन। थैंक यू।